गुड इवनिंग दोस्तों, दिस इज़ रजत सेठी और आज हम बात करेंगे LG के 2.1 चैनल आउटपुट वाले साउंड बार की, जिसका मॉडल नंबर है LJ3 300 RMS 2.1 चैनल डिजिटल डॉल्बी सर्टिफाइड साउंड बार। इस वीडियो के कुछ पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट में हम अनबॉक्सिंग करेंगे, सेकंड पार्ट में हम कनेक्टिविटी ऑप्शंस और इसका कंपोनेंट्स को चेक करेंगे और थर्ड पार्ट में हम इसका फाइनली हम साउंड को आउटपुट का जो साउंड का आउटपुट है हम उसका रिव्यू करेंगे। सो प्लीज स्टे ट्यून एंड वॉच द वीडियो टिल द एंड। चलिए लेट्स स्टार्ट इट। ओके दोस्तों, सो ये रहा हमारा LG साउंड बार SJ3 मॉडल नंबर और उसका और जो स्पेसिफाइड वॉटेज है इसके ऊपर वो लिखी है 300 वॉट्स RMS। अगर आप इस बॉक्स को देखेंगे, ये अमेजोन की पैकिंग नहीं है, ये फ्लिपकार्ट से नहीं आया, ये मैं इसको सीधे से लेकर आया था शोरूम से। फ्लिपकार्ट पे इसकी कॉस्ट 13,500 रुपीज़ थी, अमेजोन पे तो था ही नहीं, बट रिलायंस डिजिटल में इट वॉज फॉर 14,000 रुपीज़, बट फ्रॉम द शोरूम at 12 months no cost EMI, that guy gave this stuff to me at 12,000 rupees. Pretty nice deal, I would say. It's a very sturdy box but at the same time heavy also, but ये हैंडल दिए इन लोगों ने जिसकी वजह से इसको उठाने में थोड़ा सा इजी रहेगा। कुछ बेसिक चीज़ें स्पेसिफाइड की गई हैं इस बॉक्स के ऊपर, जैसे कि DTS डिजिटल सराउंड कंपेटिबल है, डिजिटल ऑडियो, वायरलेस सबवूफर, इसमें USB कंपेटिबिलिटी है, ब्लूटूथ है, साउंड सिंक वायरलेस टेक्नोलॉजी है, वो LG का पेटेंट है। अडेप्टिव साउंड कंट्रोल इसकी बात में करेंगे, इसमें रिमोट कंट्रोल के साथ भी पेयरिंग होती है, वो इंस्ट्रक्शन मैनुअल हम सीख लेंगे। ब्लूटूथ स्टैंड बाय है इसके अंदर, प्लस एट द सेम टाइम बॉक्स पे स्पेसिफाइड है कि इसके अंदर ऑप्टिकल केबल इंक्लूडेड है। ये मुझको शोरूम वाले ने कहा था कि नहीं होगा, तो इसलिए मैंने अमेजोन से ये अमेजोन बेसिक्स ऑप्टिकल केबल ऑर्डर कर ली थी, बट अगर इसके अंदर हुआ देन हम इसको रिटर्न कर देंगे। चलिए इस क्विकली हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं। द बॉक्स इज एक्चुअली वेरी गुड, काफ़ी स्टडी बॉक्स था। इसके अंदर थर्मोकोल की पैडिंग अच्छी खासी दी है प्रोटेक्शन करने के लिए, और बॉक्स को ओपन करना आसान काम नहीं है, आपको काफ़ी जगह पे देना पड़ेगा। बॉक्स के अंदर ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल, बैटरी, और आई थिंक ये टॉसलिंग केबल है, इसको ओपन करेंगे। टॉसलिंग केबल ऑप्टिकल केबल को बोलते हैं, थर्मोकोल पैडिंग वन, ये इसकी ब्रैकेट मॉडलिंग ब्रैकेट, ये पावर केबल है साथ में, देखते हैं किस चीज़ की है। ये छोटा सा रिमोट दिया गया है, सो लेट्स सी ये किस काम आएगा। LG का, सो क्वालिटी तो है ही। बस जो बॉक्स है इसका हमें इसको ऐसे धक्का मार के निकालना पड़ेगा, धक्का मार के निकालना पड़ेगा। लेट्स सी कैसे बात, ये देख रहे हो, ये दिस इज़ अवर साउंड बार विच इज़ वेल पैक्ड, पावर केबल के साथ है। पैकिंग बहुत ही नीट पैकिंग है, दैट इज़ द ब्यूटी ऑफ ए ब्रांड। मैं एक्चुअली किसी और ब्रांड का लेने के पहले सोच रहा था, बट एट द सेम टाइम फिर मैंने रियलाइज़ किया कि ब्रांड होता है यार। LG है तो सर्विस वगैरह का भी कभी कोई इशू नहीं आएगा, और क्वालिटी तो LG की टीवी पे तो होती ही। पीछे इसका वूफर है, ये इसका वूफर है। वूफर सीम्स टू बी वेरी हैवी, और जितना हैवी होगा उतना अच्छा, क्योंकि जितना मुझे लगता है कि जितना अच्छा हैवी होगा उतना अच्छा उसके अंदर मैग्नेट है, वो साउंड में पूरा का पूरा से मैग्नेट है। तो है, चलिए इसको एक एक इसका पॉलीथीन को अंदर आप करते हैं, आपको दिखाते हैं अंदर आप करके कौन सी। ना ऑल द कंटेंट्स ऑफ द बॉक्स आर placed neatly on this table, so let me show you things one by one. So the most important thing of any appliance is its what do you say, instruction manual. This is something which is written in Korean, I guess, which I am not able to understand. Then leave it. Now this is again a bit of, yep, it contains basic it contains instructions on how to fix it. That is also fine. Wall bracket installation unit, it's actually very handy for those who want to place their device on the wall. I'm going to put it on the table, but इसको अपने टेबल पे रखूँगा। इसके साथ में हमें ऑक्सिलरी केबल नहीं मिला, हमें इसके साथ में क्या मिला, ये टॉस लिंक बेसिकली ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी वाला केबल होता है। तो मेरे टीवी में HDMI नहीं है, ना ही मेरे टीवी में ऑक्सिलरी है, बट इट्स नॉट दैट वेरी गुड। ये है ऑप्टिकल फाइबर भी नहीं है, पर ये मैं अपने एयरटेल का जो न्यू वाला DTH बॉक्स है, इंटरनेट टीवी है मेरा, मैं उससे कनेक्ट करने का प्लान कर रहा हूँ, क्योंकि वो डॉल्बी सपोर्ट करता है। सो मैं क्या कैसे करूँगा, तो आई विल कनेक्ट इट दैट, वो मैं अगले आपको पार्ट में दिखाता हूँ
कैसे चलेगा उसकी एयरटेल के अलग से हमने वीडियो बनाई है, जिसका मैं भी लिंक ऊपर शेयर करता हूँ। छोटा सा वारंटी कार्ड पता नहीं किस काम है, कपल ऑफ बैटरीज, और ये वॉल ब्रैकेट अगेन यूजफुल है। remote, now the quality of the remote seems to be very good. It seems to contain power, कुछ ऐसे बटन दिए गए हैं। ये मैं खुद इंस्ट्रक्शन मैनुअल को रीड करके आपको एक्सप्लेन करता हूँ पूरा का पूरा ऐसा कैसा रहेगा। now this is our main unit, a beautiful looking but heavy sound bar. So this is tweeter, a driver, again a driver, some basic things are specified जैसे ESC adaptive sound control। LG क्लेम करता है कि जो इनपुट सिग्नल होगा, चाहे कि हम मूवी देख रहे हैं या अगर हम टीवी देख रहे हैं या वोकल्स हैं, सो ऑटोमेटिकली ये सेट करेगा आउटपुट इसको कैसे दिखाना है। कंट्रोल विद योर टीवी रिमोट, इसमें आई थिंक पेयरिंग हो जाती है तीनों के आपस में, वो सीखना पड़ेगा हमें। और स्टैंड बाय, ब्लूटूथ स्टैंड बाय, सो अगर इसमें ज़्यादा देर तक इनपुट नहीं आया तो ये भाई साहब अपने आप शट डाउन हो जाते हैं। साउंड सिंक वायरलेस, ये LG का पेटेंट है, जिसमें कि आप LG का टीवी, साउंड बार प्लस ये सब वूफर वायरलेस से कनेक्ट कर सकते हैं। ये छोटा सा डिस्प्ले दिया है जिसमें ऑप्टिकल, USB ये सब बेसिक्स दी गई हैं। और अगेन ये भी वापस वही 3 ड्राइवर, सो ये 2.1 है। अभी हम लेके चलते हैं इसमें। यहाँ पे इसका इनपुट के लिए दिया हुआ है, अगर थोड़ा सा जूम करें तो ये USB, ये ऑप्टिकल और ये ऑक्सिलरी जो कि 3.5 mm जैक होता है। दोस्तों इसमें HDMI आर्क नहीं है, आई रिपीट HDMI आर्क नहीं है। मुझे वैसे चाहिए भी नहीं था, तभी मैंने लिया नहीं। और इसे बेसिक्स जैसे कि ये जो रबर की स्कर्ट्स दी गई हैं ताकि इसको वॉल प्रोटेक्शन के लिए नीचे भी दिया हुआ है नीटली। LG है भाई, क्वालिटी मैटर करता है। हैवी है थोड़ा सा, से 5 kg नहीं, 5 नहीं 4 kg का तो होगा। वेरी गुड क्वालिटी पावर केबल। ये एक अलग से पावर केबल है हमारे पास, ये वूफर के लिए। ये है हमारा वूफर, सब वूफर। आई थिंक ये 6.5 इंच का इसमें ड्राइवर होगा। इसके पीछे ये AC केबल है, ये एयर इनटेक के लिए, इसका पेयरिंग के लिए ये शायद से बटन दिए गए हैं, समझना पड़ेगा कैसे है कैसे नहीं, वो हम आपको पेयरिंग करके बताएंगे। ये फ्रंट फेस, इट्स वेरी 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 नाइस और काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का सब वूफर लग रहा है। चलिए अभी हम इसको कनेक्ट करते हैं अच्छे से अपने टीवी के साथ, फिर हम आपको बताते हैं कैसे काम करता है। थैंक यू सो मच। ओके फ्रेंड्स, सो नाउ अभी जो हमारा साउंड बार है वो हमने टीवी से कनेक्ट कर दिए, और मैंने एक्चुअली इसको 2 मोड से हमने कनेक्ट किया है। एक तो इसमें ऑप्टिकल फाइबर जो कि सेटअप बॉक्स के साथ किया है, और दूसरा हमारा जो ऑक्सिलरी केबल है जो कि टीवी के साथ किया है। जैसे हम इसको ऑन करते हैं, इसका पावर ऑन ऑफ का बटन है, ये इसका फंक्शंस मोड है जो हेल्प करेगा। अभी जैसे दबाएंगे ऑप्टिकल, USB, ब्लूटूथ, ऑप्टिकल प्लस USB, ब्लूटूथ प्लस USB और ऑप्टिकल ओनली। ये वॉल्यूम प्लस माइनस का है, और हम जैसे इसको कोई कमांड देंगे तो ये जो LED होगा ये ब्लिंक करेगा, सो इट शोज कि हमने इसको कमांड दी है। ये इसके 3 ड्राइवर्स प्लस ये हमारा डब्बा, हमारा वूफर वायरलेस है, और इसके पीछे छोटी सी ग्रीन कलर की LED ऑन होती है। सो जैसे हमने इसको कनेक्ट किया, फर्स्ट टाइम ऑटोमेटिक पेयरिंग हो गया था विद इन 4 सेकेंड्स, और ये सारा हमारा पीछे केबल्स का जंजाल है। सो यही था हमारा सेटअप इसका। सो आइए बात करते हैं कि अभी इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। जितना भी तक इसको मैंने यूज़ किया, मैंने ऑप्टिकल पे ही यूज़ किया था, एंड आई वुड से कि जो बेस था वो लिटिल बिट डिसअपॉइंटिंग था, प्रोवाइडेड जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी, बट स्टिल मैं आपको एक बार करके दिखाता हूँ कैसा। दोस्तों सो अभी जो साउंड बार है हम टीवी से कनेक्ट कर चुके हैं, एंड टू बी मोर प्रिसाइज अभी हमने उसको अपने सेटअप बॉक्स के साथ कनेक्ट किया, जो कि मेरे पास इंटरनेट सेटअप बॉक्स। जो सब वूफर है वो मैंने अपने रूम के बैक साइड पर रखा है कॉर्नर में, ऑब्वियसली वायरलेस कनेक्टेड है, और जो साउंड बार है वो देख सकते हैं टीवी के नीचे माउंटेड है। सो इसके साथ कनेक्टिविटी के 3 ऑप्शन दिए गए जो मैंने आपको पहले बताया था ऑन द रिमोट। सबसे पहले अगर आप इस F बटन को दबाएंगे तो ये आ जाएगा आपका ऑप्टिकल प्लस ऑक्सिलरी, ये आपका आ जाएगा ऑक्सिलरी प्लस ब्लूटूथ, ये आ जाएगा आपका ऑप्टिकल, USB, और ये आएगा आपका ब्लूटूथ पे ही सिर्फ चलता रहेगा। और अभी इसमें मैंने ऑक्सिलरी को कनेक्ट किया था अपने टीवी के साथ, समहाउ इतनी अच्छी आवाज़ नहीं आई थी। सेकेंडली मैंने इसको ऑप्टिकल कनेक्ट किया था अपने सेटअप बॉक्स के साथ, एंड यू वॉन्ट बिलीव कि
समवेयर वॉल्यूम वाज गुड, बेस थोड़ा सा कम था, बट आज मैंने तो एक एक्सपेरिमेंट किया। मेरे सेट टॉप बॉक्स में आपको पता है ब्लूटूथ भी है, सो मैंने उसको ब्लूटूथ से कनेक्ट किया। सो ब्लूटूथ से साउंड बार कनेक्टेड है और साउंड बार ब्लूटूथ से ही कनेक्टेड है वूफर के साथ। सो इट मीन्स कि हम उसको डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में इसको इजीली रख सकते हैं। बट नाउ लेट मी टेल यू, द वॉइस इज रियली रियली वेरी गुड। अभी मैंने अमेजोन प्राइम पे ये ट्रांसफॉर्मर्स का सेकंड पार्ट लगाया है, जिसका वो डिजिटल डॉल्बी इनेबल्ड साउंड है, 5.1 चैनल। 30 सेकेंड्स के लिए मैं इसको चलाता हूँ। आई एम नॉट श्योर माइक पे कितनी अच्छी आवाज़ आएगी, बट यू विल गेट अ फेयर आइडिया। बैस था वो इतना अच्छा नहीं था, बट लेट मी टेल यू सरप्राइजिंगली फॉर मी ब्लूटूथ पे इसका बैस बहुत ही बढ़िया आ रहा है। सो अभी मैंने ब्लूटूथ से कनेक्ट किया, आई मीन सेट टॉप बॉक्स से लेके साउंड बार से ब्लूटूथ से कनेक्टेड है, एंड द बैस इज वेरी वेरी गुड। नाउ इट्स नॉट अ 3D काइंड ऑफ थिंग, 3D बैस नहीं आ रहा है, बट समहाउ इन रीसेंट 2 वीक्स की फ्लैट थोड़ा सा बड़ा, सो काफ़ी अच्छा लग रहा है सुनने में, एंड प्रोबेबली आपको भी अच्छा लगेगा। मैं अभी इसलिए आपको मैंने इसमें यूट्यूब पे कोई गाना प्ले करके नहीं सुनाया, द रीज़न बीइंग यूट्यूब का जो साउंड होता है वो डॉल्बी इनेबल्ड नहीं होता, यूट्यूब का साउंड होता है वो स्टीरियो इनेबल्ड होता है। सो आपको वैसे बेस वगैरह इफेक्ट्स प्रॉब्लम मैं ढंग से एक्सप्लेन नहीं कर पाता, दैट इज़ द रीज़न मैंने इसमें ब्लूटूथ पे अभी मैंने इसको इनेबल नहीं किया है। सो बस अभी इसका इतना ही साउंड टेस्ट था, बाकी इलेबोरेट करके मैं आपको ओके। नाउ बेस्ड ऑन माई पर्सनल एक्सपीरियंस, जो मैंने मोड्स अभी इसमें रनिंग के ट्राई करे हैं, सो लेट मी रैंक द परफॉर्मेंस। ओके, हम इसमें कॉस्ट फैक्टर इंक्लूड नहीं, बिकॉज LG बीइंग अ ब्रांड सर्विस का कभी कोई इशू नहीं आएगा। सो लेट मी जज एज पर द परफॉर्मेंस। नंबर 1, ऑक्सिलरी केबल, आई विल रैंक इट 5 आउट ऑफ 10। प्रॉब्लम मेरी से टीवी का इशू होगा, बट स्टिल एज माई एक्सपीरियंस आई रेटेड 5 आउट ऑफ 10। SPDIF केबल दैट इज ऑप्टिकल, सो इसका जो परफॉर्मेंस था ऑप्टिकल का, टीवी के साथ नहीं कनेक्ट किया था, वो डायरेक्ट सेट टॉप बॉक्स के साथ कनेक्ट किया था, एंड आई रैंक इट एज 7 आउट ऑफ 10, क्योंकि द बेस वॉज एट ए लोअर एंड। ऑलराइट, एंड फाइनली जो मैंने अभी घर आके आज एक्सपेरिमेंट किया, और जो इसको आज हमने इसको यूज़ किया था विद ब्लूटूथ, दैट इज सेट टॉप बॉक्स टू साउंड बार टू वूफर, जो हमने ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की थी, आई रैंक इट एज 8.5 out of 10. It was really loud. Bass was really really very immersive. SPDF में तो YouTube पे भी फील नहीं हो रहा था, पर इसमें YouTube पे भी bass को फील हुआ था, एंड ऑन Amazon Prime and Netflix it was phenomenal. But why 8.5? Because I was expecting कि जो glass shattering bass होता है that was somewhere missing in it. But ठीक है, and the price point at which I got it was 12,000 rupees from the LG showroom. नेटफ्लिक्स फ्लिपकार्ट वगैरह पर तो एक्सपेंसिव था ही। सो दैट्स इट। आप बताइएगा कि कैसा आपको लगा, गिव मी अ फीडबैक ऑन द वीडियो, लाइक शेयर कमेंट प्लीज एंड सब्सक्राइब टू इट। एंड जिसकी मैंने इनिशियली बात की थी अमेजोन से SPDF केबल मैंने ऑर्डर किया था ये कल वापस जा रहा है। थैंक यू दोस्तों, हैव अ वेरी नाइस इवनिंग।